सो हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल। सो आज ये देखिए यहाँ पर कितनी सारी बारिश हो रही है और आंधी वगैरह भी आ रही है। सो ये देखिए, ये है, मैं वैसे मिनी ब्लॉग बना रहा हूँ। ये देखिए यहाँ पर कितना सारा बारिश हो रहा है, फॉग ही फॉग हो गया, सामने भी राइट में भी फॉग हो गया, फिर नीचे बारिश में क्या क्या हो चुका है भाई साहब। नीचे कितना मट्टी वगैरह हो गया और यहाँ पे सामने देखिए आप, सामने कितना फॉग दिख रहा है, सामने कितना सारा फॉग है, लेफ्ट में भी कितना फॉग है। मैं आपको दिखाता हूँ, वो देखिए वो बिल्डिंग के इधर सबसे ज़्यादा फॉग है एंड यहाँ पर बारिश ने सब कुछ गीला कर दिया है। सो अभी ऊपर से भी बारिश का पानी गिर रहा है। सो कैसी लगी आपको आज का मिनी व्लॉग? टिल देन टेक केयर एंड बाय बाय।